हेलो फ्रेंड, आप सबका स्वागत है हमारे इस वीडियो में। आज मैं सीखने वाला हूं कीबोर्ड और माउस को मोबाइल में कनेक्ट कैसे करते हैं। और आज मैं फर्स्ट टाइम कीबोर्ड को मोबाइल से टाइपिंग करना सीखूंगा। अगर आप लोग को वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। चलिए वीडियो करते हैं स्टार्ट। तो दोस्तों, कीबोर्ड और माउस को मोबाइल में कनेक्ट करने के लिए सबसे पहले हम लोग USB हब में माउस और कीबोर्ड को कनेक्ट कर लेते हैं। तो ये माउस का वायर है। तो माउस को हम लोग सबसे पहले USB हब में कनेक्ट कर लेते हैं। तो मैंने USB हब में कनेक्ट कर लिया है। अब हम लोग कीबोर्ड का वायर को कनेक्ट करते हैं USB हब में। तो मैंने कीबोर्ड को भी कनेक्ट कर दिया है। तब इसको करते हैं साइड। माउस को भी इधर साइड में रखते हैं। के बाद USB हब का ये वायर है, इसको हम लोग कनेक्ट करेंगे OTG केबल के साथ। और इसको हम लोग अपना मोबाइल में कनेक्ट करेंगे। तो आप लोग देख लीजिए एक बार, मैंने USB और माउस को भी कनेक्ट कर लिया है। इधर माउस का वायर है, यहाँ से कनेक्ट किया है। और ये है USB हब का वायर, जिसे हम मोबाइल से OTG के मदद से हम लोग कनेक्ट करेंगे। तो मेरे पास एक ही मोबाइल है, तो किसे कनेक्ट करूँगा उसको तो नहीं दिखा सकता। तो आप लोग इसे अपने मोबाइल के चार्जर वाला में लगा लेना। तो मैं इसे लगा लेता हूँ। तो गाइस, मैंने लगा लिया है अपने मोबाइल में। तो चलिए अब मैं टाइपिंग प्रैक्टिस स्टार्ट करता हूँ। और आप लोग को वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। तो मैंने इससे पहले कीबोर्ड पे कभी टाइपिंग नहीं किया है। तो आज पहली बार मैंने कीबोर्ड पर टाइपिंग करना शुरू कर रहा हूँ। कीबोर्ड में टाइपिंग करने से पहले मैं यूट्यूब में वीडियो देखा था कि कैसे कीबोर्ड में टाइपिंग करते हैं। तो उसी के आधार पर मैं कीबोर्ड में टाइपिंग प्रैक्टिस स्टार्ट करूँगा। तो मैंने वीडियोज़ में देखा था कि आप देख सकते हैं F और J में यहाँ इंडिकेट वाला एक चिन्ह दिया हुआ है। यहाँ पर अपना एक उंगली को रखा जाता है। और दूसरा उंगली D में, उसके बाद S में, उसके बाद A में, उसके बाद दूसरा दाहिने हाथ का उंगली J में, उसके बाद K में, उसके बाद L, उसके बाद सेमीकोलन। इसी प्रकार मैं यूट्यूब वीडियो में देखा। तो चलिए अब प्रैक्टिस स्टार्ट करते हैं। तो गाइस, इससे पहले मैं कभी कीबोर्ड में टाइपिंग नहीं किया हूँ, इसलिए मुझे टाइम लग सकता है। तो आज सिर्फ होम रो का ही प्रैक्टिस शुरू करेंगे। तो इसे भी मैंने यूट्यूब पर ही सीखा है कि इसे होम रो कहते हैं। तो चलिए टाइपिंग प्रैक्टिस स्टार्ट करते हैं। आज मेरा फर्स्ट डे है, तो अच्छा से टाइपिंग नहीं कर पाऊँगा, कोई बात नहीं, कोशिश जो कर रहा हूँ। तो अब प्रेस करते हैं ASDF स्पेस JKL सेमीकोलन स्पेस। कुछ इसी प्रकार से मैंने यूट्यूब पे वीडियो देखा था। तो चलिए इसको अब लगातार मैं प्रैक्टिस करता हूँ। ASDFG स्पेस JHKL सेमीकोलन स्पेस। तो इसको मैं थोड़ा प्रैक्टिस और कर लेता हूँ। सॉरी, अभी हाथ नहीं बन रहा है दोस्तों। तो आज मेरा फर्स्ट डे है, इसलिए सब आ जाएगा। लेकिन ASDFG स्पेस JHKL स्पेस H।
ASDF G स्पेस JHKL सेमीकोलन स्पेस ASDF G स्पेस JHKL सेमीकोलन स्पेस। अब उल्टा प्रैक्टिस करते हैं। सेमीकोलन LKJH स्पेस GFDSA ASDF G। तो गाइस आज के लिए मैं इसे प्रैक्टिस कर लेता हूँ, उसके बाद फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक आप भी अपना ख्याल रखिए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।